गुड मॉर्निंग एवरीवन। आप सब कैसे हैं? आई होप कि आप सब बढ़िया होंगे। आज की ताज़ा खबर ये है कि आज दिल्ली के अंदर बहुत अच्छी बारिश हो रही है सुबह से। अभी हम आपको विजिट कराना चाहते हैं ग्रेट ईस्टर्न कांति नगर के अंदर, जहां आपका इस इलेक्ट्रॉनिक शोरूम है। यहाँ पर आपको बिल्कुल रीजनेबल प्राइस के अंदर वॉशिंग मशीन, फ्रिज, एसी, माइक्रोवेव, एयर फ्रायर, ऑल इलेक्ट्रॉनिक ब्रांड्स यहाँ पे अवेलेबल है। मल्टी ब्रांड है, आप यहाँ विजिट कर सकते हैं और अच्छे ऑफर के साथ आप यहाँ पे प्रोडक्ट परचेज कर सकते हैं। यहाँ पे आपका बहुत अच्छी स्कीम चल रही है, ऑफर्स चल रहे हैं, रीजनेबल प्राइस है। हर एक इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट पे अलग अलग कैटेगरी के पास आप